हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक के विषय से जिन लोगों को नर्वसनेस की वजह से खांसी होने लगती है और वो खांसी इतनी ज़्यादा होती है कि रुकने का नाम नहीं लेती है। तो उसके रीज़न होते हैं, एक तो कुछ मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट या फिर किसी जगह, जैसे कुछ लोग हॉस्पिटलाइज होते हैं, कमरे बंद होते हैं, उन्हें फ्रेश एयर नहीं मिल पाती है तो उनकी सांस उखड़ने लगती है और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ कहलाता है। ये डायस्पेनिया भी कहते हैं इसे। तो इसका कुछ पता नहीं चलता, कोई सिम्टम नहीं दिखते, अचानक से आपकी जो सांस लेने की होती है वो धीमी पड़ जाती है, स्लो हो जाती है। तो रीज़न पता नहीं चल पाता। रीज़न एक तो ये होता है कि एक बंद जगह में जहाँ पे कुछ एयर सर्कुलेट नहीं हो पा रही है, जो चेंज चाहिए लंग्स के लिए वो चेंज नहीं मिल पा रहा है, और एयर का प्योर एयर नहीं जा पा रही है। तो ये भी सब रीज़न होता है। कभी कभी मेडिसिन इतनी हाईली जाती है बॉडी के अंदर तो उसके साइड इफ़ेक्ट तो होते हैं, उसमें साफ साफ वार्निंग लिखी होती है, तो उसका भी एक रोल होता है। और कुछ मेंटली डिस्टर्ब होने की वजह से कुछ लोगों को इतना ज़्यादा खांसी होने लगती है कि वो लोग सोच नहीं पाते हैं कि किसी तरह की अगर वो रिपोर्ट भी देख लेते हैं अपनी हेल्थ की तो उन्हें भी ये प्रॉब्लम होने लगती है, खांसते रहता है, खांसी नहीं रुक पाती है, इतना तगड़ा फंदा होता है, ना रात को सो पाते हैं, और कितना भी पानी पी लेते हैं या किसी भी तरह के खांसी की घर यूज़ के कलर से तब भी ये प्रॉब्लम नहीं ठीक हो पाती। तो मैं सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ इस चीज़ को इंस्टेंट रिलीफ के लिए। और बाकी इसके अलावा बॉडी में कोई और प्रॉब्लम है, जो भी रीज़न रहा है, तो उसके लिए डायग्नोज करा के पॉइंट ऐड ऑन करे जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये पॉइंट हमारा TCM का रहेगा। जिन्होंने TCM पढ़ी है वो लोग समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख कर ये पॉइंट लगा लीजिएगा। और TCM बियॉन्ड मेरिडियन का चार्ट ऑनलाइन गूगल सर्च करने पर आपको ईजीली मिल जाएगा। सिंगल पॉइंट है, बायलैटरल दोनों हाथों में आएगा। इसके लिए ज़रूरत होगी आपको डॉक्टर टेप की। किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा, इस तरह का डॉक्टर टेप ले आता है। ये 1/2 इंची का है। सिंगल पॉइंट, ये पॉइंट लगाने के लिए 1/2 इंची का चाहिए होता है। और कोई और सा टेप नहीं यूज़ करिएगा, सिर्फ ये स्किन फ्रेंडली होता है इसलिए इसी को यूज़ किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स। और बियल मैग्नेट जो एक तरफ से वाइट एक तरफ से येलो होते हैं, टोन सीडर का काम करता है, प्लस माइनस एनर्जी होती है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये बियल मैग्नेट ह्यूमन की बॉडी के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं, उसी के अकॉर्डिंग उसमें पावर डाली गई है। अब जिनके पास बियल मैग्नेट नहीं है वो लोग मेथी दाना लगा लीजिए। मेथी दाना नेचुरल मैग्नेट का काम करते हैं और इजीली हर घर में मिल जाएगा। जिनके पास बियल मैग्नेट है वो बियल मैग्नेट लगाइए, जिनके पास मेथी दाना है वो मेथी दाना लगा लीजिए। अब जैसे सिंगल पॉइंट है तो सिंगल सीड लगेगी, सिंगल दाना, और इस पॉइंट को डेली लगाइए। और इस पॉइंट को डेली जब लगाया जाएगा तो मेथी दाना अगर लगाएंगे तो डेली नया मेथी दाना लगाइएगा। और अगर बियल मैग्नेट लगा रहे हैं तो रीयूजेबल है, 12 घंटे लगा कर रखिएगा। पॉइंट समझ लीजिए, पॉइंट सिंगल ही एक ही है। ये मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर से सेंटर से सीधी लाइन चलेगी रिस्ट की तरफ। तो यहाँ पे ये आता है CV6, कंसेप्शनल वेसल का 6 पॉइंट है ये। यहाँ से स्टार्ट करिएगा, कोई चीज़ मूव करती है अगर आप नीचे को लाएंगे तो 6 पे ही आके रुकेगा ये। तो इसको जो है टोन करना है। टोन करने का तरीका ये रहता है कि बियल मैग्नेट पेपर टेप में से वाइट दिखनी चाहिए, अपोजिट कलर इसका येलो है। कलर नहीं लगाना है, जिनको कलर की नॉलेज है वो लोग लगा सकते हैं, बाकी लोग कलर नहीं लगाइएगा। या तो बियल मैग्नेट लगाइए या मेथी दाना लगाइए। अब मेथी दाना देखिए इस तरह से पेपर टेप में लीजिएगा, और इस हाथ में देखिए मैंने कलर नहीं लगाया, मार्क नहीं करा है, सीधे सीधे लोकेशन के अकॉर्डिंग में अप्लाई करके दिखाऊँ। ये देखिए मेथी दाना लगा दिया है, बियल मैग्नेट लगा दिया है। मेथी दाना जब पहली बार लगाते हैं इसको पानी में प्रेशराइज करके छोड़ दीजिएगा। और एक चीज़ और करिएगा, मेथी दाने की सिंगल दाने की स्ट्रिप इस तरह से बनाइएगा पट्टी, जो सीधी स्ट्रिप एक एक दाने में आ जाए। और इस स्ट्रिप को आप अपने राइट स्मॉल फिंगर के लोअर जॉइंट में लगाइएगा, इस नीचे वाले जॉइंट में। ये राइट हैंड का स्मॉल फिंगर का लोअर जॉइंट जो हथेली से जुड़ा हुआ है। तो इस पे ही मेथी स्ट्रिप को ऐसे इस तरह से अप्लाई कर दीजिएगा इन पॉइंट के साथ। ये बहुत अच्छा रिजल्ट देगा और आपके लंग्स में ऑक्सीजन भी प्रॉपर सर्कुलेट करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसको भी लगाइए और इनमें से या तो मेथी दाना लगाइए या बियल मैग्नेट लगाइए, फिर देखिए कितना अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। और कोई भी प्रॉब्लम होगी लंग्स से रिलेटेड, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ या इसके अलावा, तो आपको इस चीज़ को भी ठीक करेगा और आपके बॉडी का ऑक्सीजन लेवल भी मेंटेन करेगा। ठीक है फ्रेंड्स।
इनको लगाइए, पानी अच्छे से पीजिएगा। खाने के साथ पानी नहीं पीना है, जो भी खाना खाना है वो मस्टर्ड ऑयल घी मक्खन में खाइए। और विंटर्स में अगर आप पानी नहीं पी पा रहे हैं तो उसको थोड़ा सा गुनगुना करके पी लीजिए। और ये चीज़ का ध्यान रखिए कि ज़रूरत से ज़्यादा चाय नहीं पीजिएगा, ज़रूरत से ज़्यादा कॉफ़ी भी नहीं पीजिएगा। एक लिमिट में काफ़ी होती है। और ज़रूरत से ज़्यादा हर वक्त नमकीन नहीं खाइएगा, खाने में नमक थोड़ा कम रखिएगा। और हर वक्त आर्टिफिशियल मीठा भी नहीं लीजिएगा, जितना ज़रूरत होती है उतना काफ़ी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि लोगों को पता चल जाए कि आयुर्वेदिक के विषय से सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट करा जाता है, क्योर किया जाता है, कंट्रोल कर लिया जाता है। फ्यूचर में दोबारा रेज नहीं होती है। जब तक आप अपनी लाइफ स्टाइल को ठीक रखेंगे तो कभी भी दोबारा अकर नहीं होती है, दोबारा नहीं आता है। बस अपने लाइफ स्टाइल को ठीक रखना पड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।